गाजा में सीजफायर समझौते को इजरायली कैबिनेट की मंजूरी। पीएम मोदी ने ट्रंप और नेतन्याहू से की फोन पर बात। शांति समझौते के लिए दी बधाई। बिहार के चुनावी रण में आज से शुरू होगा पहले चरण के लिए नामांकन। 121 सीटों पर 6 नवंबर को मतदान। बिहार चुनाव में सीट शेयरिंग पर खींचतान जारी। पटना में आज हो सकती है एनडीए की फाइनल बैठक। तेजस्वी यादव ने बुलाई पार्लियामेंट्री बोर्ड की मीटिंग। कफ सिरप से मौत मामले में आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई। सख्त नियम और मुआवजे के साथ हाई लेवल जांच की मांग।